आपका अपना चैनल इंडिया A1 न्यूज जो रखे आपको A1। सदर्न ट्रेवल्स का काशी विश्वनाथ कॉरिडोर में उपस्थिति का दावा। अपने 50 साल पूरे होने पर मनाई स्वर्ण जयंती, केंद्रीय पर्यटन मंत्री किशन रेड्डी ने दी बधाई। यात्रा और पर्यटन के क्षेत्र में प्रमुख संगठनों में से एक सदर्न ट्रेवल्स ने अपनी 5 दशकों की यात्रा पर स्वर्ण जयंती समारोह का आयोजन किया। इस स्वर्ण जयंती समारोह के मौके पर सदर्न ट्रेवल्स के नए लोगो प्रतीक चिन्ह का अनावरण केंद्रीय पर्यटन मंत्री और संस्कृति मंत्री किशन रेड्डी द्वारा द ललित होटल नई दिल्ली में किया गया। केंद्रीय मंत्री की उपस्थिति में सदर्न ट्रेवल्स ने घोषणा की कि ये पहली कंपनी है जिसे काशी विश्वनाथ मंदिर परिसर में 18 कमरे और 36 डोरमेट्री बेड की सुविधा प्राप्त हुई है। इस अवसर पर केंद्रीय पर्यटन और संस्कृति मंत्री किशन रेड्डी ने कहा, आज मुझे यात्रा और पर्यटन के लिए सदर्न ट्रेवल्स के योगदान को प्रकट करने और समझने में प्रसन्नता हो रही है। सदर्न ट्रेवल्स द्वारा समय के साथ लोगों और संस्कृति के प्रति की गई प्रतिबद्धता वास्तव में एक इतिहास है। Destinations. That's why I invite all the people to jointly, government and state government and the tourist organizations and travel organizations, joint together, we will encourage even FTA foreign tourists and also foreign tourist arrivals also and also domestic tourism. Honorable Prime Minister also. Every family, he requested from Red Fort, every family should visit 15 destinations in his life. And also in abroad, our Prime Minister also requested the NRA people, Indian diaspora, to bring every family of Indian family, Indian diaspora family, bring 5 foreign tourists to India. That's why we are also 5 lakhs foreign tourist visas we are providing free of cost. Like that we are taking number of measures. We are going to bring a new tourism policy. We don't have proper tourism policy, comprehensive tourism policy in India. We are discussing all the stakeholders, tour and travelers organizations, state governments, financial institutions, even foreign tourist travel operators also, we are discussing, we are taking inputs. I think within 2 months, before budget session of this, our country, we are going to introduce the national tourism policy. That's why, if anything you want to suggest, there's a Indian tourism website draft policy also. We also uploaded for public or stakeholders. You can also see, give me proper suggestions. We are going to start even overseas promotion because Corona, we did any overseas promotion because of lot of countries, everybody knows Corona time. They are facing so many problems, that's why no foreign tourists came to India. Recently, that also started. We are also going to start overseas promotion, publicity in all over the world. And also, first time in Indian history, in all embassies, we appointed a tourism counselors, tourism officers all over the world.
Their responsibility is to cultivate in their respective countries all tour and traveler operators, Indian diaspora, the respected their governments, in their respected countries' government for this MICE tourism. And another respected, we are going to activate below is a very disciplined, along with his disciplined sons, with devotion, dedication, they are working last so many years in this field. And that time is 10th class. In Hyderabad also, everybody says, Delhi means southern travelers. All my Telugu people, they came in with the confidence to Delhi because of southern travelers is there. There is an address, there is a destination for every Telugu person. Their destination for every South India address is southern travelers. That's why they are maintaining. This is not an easy thing to run an organization with the public relations last 50 years with the same image, same dedication, same contribution, same facilities, day to day improving. That's why on behalf of the all tourists, those who are taking their services, southern travelers, southern company, I congratulate and thanks to the all the family members and the staff of this southern travelers, everybody, I thanks once again on behalf of Government of India. सदरन ट्रेवल्स की 50 वर्षों की उत्कृष्ट सेवाओं के चलते ही 8 बार राष्ट्रीय पुरस्कार और WTM, ITB बर्लिन, ICCA, ATM, TNA और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति की अन्य घटनाओं में देश का प्रतिनिधित्व करने का विशेषाधिकार प्राप्त हुआ। ये कंपनी का नेतृत्व ही है जो भारतीय संस्कृति के निहित नैतिक मूल्यों पर चलते हुए इसे संभव बनाया है। सदर्न ट्रेवल्स की स्थापना 1970 में की गई। अपनी स्थापना के बाद से ही सदर्न ट्रेवल्स यात्रियों को व्यक्तिगत छुट्टियां, निश्चित प्रस्थान प्रोत्साहन अवकाश, विशेष रुचि पर्यटन वीजा और दुनिया भर में होटल बुकिंग जैसी कई सुविधाएं उपलब्ध कराता है। सदर्न ट्रेवल्स विस्तार की ओर आगे बढ़ते हुए मार्च 2023 तक भारत के 50 से ज्यादा शहरों में ट्रेवल ब्रांड स्टोर्स के साथ एक व्यापारी के रूप में भी अपनी उपस्थिति दर्ज कराएगा। सदर्न ट्रेवल्स के प्रबंध निदेशक कृष्ण मोहन ने कहा, कंपनी 2024 तक दक्षिण भारत से दक्षिण पूर्व एशिया तक धीरे धीरे अन्य महाद्वीपों में भारत की वैश्विक दृष्टि को प्रदर्शित करने के लिए महत्वाकांक्षी योजनाओं और नीतियों के साथ विदेशी गंतव्य को अपनाने के लिए तैयार है। गरीब परिवार से छोटे गांव में रहते थे, वहाँ से वो दिल्ली आए थे, तो टच हुआ, वो आगरा में इन्होंने एमए किया। उसके बाद यहाँ पर सिविल्स लिखने के लिए दिल्ली आए थे, सिविल्स में अनफॉर्चुनेटली कोई नहीं हुआ, तो फिर 10 में 10 शॉप लेके उन्होंने सदर्न ट्रेवल्स के नाम से शुरू किया। पिछले हमारे 50 साल का लाइफ जर्नी के लिए काफ़ी ऊपर नीचे काफ़ी देखा हमने। आज कमोग के पास करीबन 1500 एम्प्लॉयज डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो है परिवार जो है हमारे ऊपर सदर ट्रेवल्स का जो फोटे था हमेशा एक डोमेस्टिक टूर ऑपरेटर में हमारा बड़ा स्ट्रॉन्ग फोटे था। एंड एक टाइम हमको नेशनल टूरिज्म अवार्ड मिला, प्रेसिडेंट अवार्ड फ्रॉम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म से 8 साल लगातार मिला। उसके अलावा कई स्टेट गवर्नमेंट्स और कई संस्थाएँ से हमको मिला। आज हमारा जो है हम लोग डोमेस्टिक टूर्स में हमें बहुत अच्छे कम रेट्स के अंदर बहुत अच्छा सर्विसेज हम देते हैं। सालाना 1.5 लाख लोग हमारे थ्रू ट्रैवल करते हैं, ये हमारा स्ट्रेंथ है। हमेशा हम लोग कस्टमर के साथ जुड़े रहे, हमारा B2C कंपनी रहा हमारा, तो हमारा यही मोटो रहा हमेशा कम दाम में अच्छा सर्विस दो और ईमानदारी से दो। जो भी आप सर्विस कर रहे हैं ईमानदारी से दो। हमारे कस्टमर से हमारे साथ देखेंगे तो 3-4 पीढ़ी हमारे साथ ट्रैवल कर चुके हैं। परदादा ने किया, दादा ने किया, फिर उसके बच्चे ने किया, उसके बच्चे ने किया, और उसके बच्चे हनीमून में आते तो वो दादा के कहने के पास जो हम भी गए थे बहुत अच्छे सर्विस है। तो ये हमारा ट्रैक रिकॉर्ड था पिछले 50 साल में जर्नी में। और आने वाले दिनों में हमने जैसे किया कि अभी हमारे जो फिलहाल 11 ऑफिस हमारे और इस ग्रुप के 3 होटल्स हैं हमारे, सो एक दिल्ली में है,
पांच कमरे का दैनिक जयपुर में फाइव होटल है, हमारा विजयवाड़ा में। इसके अलावा काशी विश्वनाथ कॉरिडोर जो वाराणसी में है उसमें टेंडर प्रोसेस के थ्रू एक होटल अलॉट हुआ, बड़ा प्रेस्टिजियस होटल है जो मोदी साहब ने इनॉग्रेट किया था। एक महीने के अंदर हमारा ऑपरेशन में आ जाएगा, हमारे नया फंड हम लोग अभी इंटरनेशनली ग्रो कर रहे हैं। आने वाले पिछले एक डेढ़ साल के अंदर हम लोग करीबन 100 ब्रांचेस खोल रहे हैं। 100 ब्रांचेस के अलावा हम इंटरनेशनली कई कंट्रीज में ऑफिसेस खोलने के लिए प्लान कर रहे हैं। साउथ ईस्ट एशिया में हो गया, यूएस में हो गया, कनाडा हो गया, यूके हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया। रिसेंटली हमारा एक बहुत बड़ा टीम हमने लिया है, बड़ा सक्सेसफुल इस ट्रेड के अंदर पिछले 30 सालों का एक्सपीरियंस के जो है, जो अलग अलग कंट्रीज से अलग अलग शहरों से जो टॉप एक्सपर्ट्स हैं काफ़ी लोगों का भी लिया है ना, दे विल बी टेकिंग द कंपनी, वो लोग आगे कंपनी को आगे लेके जाएंगे। वर्तमान में सदर्न ट्रेवल्स के भारत में 11 कार्यालय हैं और हर साल 1.5 लाख से अधिक पर्यटकों को सुविधा प्रदान कर रही है। सदर्न ट्रेवल्स के CEO श्री जतिंदर पाल सिंह ने कहा, यात्रा और पर्यटन के क्षेत्र में अलपति वेंकटेश्वर राव जी का नेतृत्व और कौशल कई नवोदित उद्यमियों के लिए प्रेरणा का स्रोत है। उन्होंने कहा कि भले ही सदर्न ट्रेवल्स ने एक मील का पत्थर पार कर लिया है, लेकिन ये यात्रा अभी समाप्त नहीं हुई है। हम पूरी दुनिया में अपने पंख फैलाने के लिए अपनी यात्रा जारी रखेंगे। इन दिस वर्ल्ड इट इज इम्पोर्टेंट टू एक्नॉलेज एंड अप्रिशिएट इंडियन एंटरप्रेन्योर्स एंड देयर ड्रीम्स वे दे हैव ड्रीम कंपीटेड विद एन एक्सलेंस इन इंडिया एंड क्रिएटेड अ बिजनेस विच इज स्केलेबल वर्ल्ड वाइड। द सदर्न ग्रुप एज वी सी टुडे इज अ कल्मिनेशन ऑफ विजन mission and the entrepreneurial excellence of Shri Alapatti Venkateshwar Rao, who has transformed Southern brand from a regional brand to a global international brand. In 1970, when India infrastructure were very nascent and the travel and tourism was not as diverse as it is today, Mr. Rao dared to dream and successfully deliver a brand with sheer dedication, grit and determination, with integrity, become a beacon of inspiration for budding entrepreneurs all over all these years. Today, as we celebrate the Golden Jubilee year, we acknowledge and remind ourselves that this is only a milestone, a beginning of a destination, of a journey, and not a destination. In fact, our next stop is, we are moving to Calcutta, and then subsequently we are moving to the rest of the part of the world, part of the India. The reason being, as being from Andhra Pradesh, in NCR, anywhere in NCR, if I ask anybody that which are the two biggest corporate entity in Delhi from Andhra Pradesh, and 100%, whenever I have asked this question, 100% of people have answered GMR and Southern Travels. So Southern Travels is the identity of Andhra Pradesh. In Delhi, in NCR, you have been a brand ambassador of Andhra Pradesh in Delhi. Thanks Southern Travel, thanks Krishmohan Garu to be the brand ambassador of our state in Delhi. I would also like to talk about my association with Krishmohan Garu. Both of us, myself and Krishmohan Garu, were part of a Delhi TTD Temple Local Area Committee. We worked together for 3 years. We did many projects. And whenever anybody used to ask me, particularly people from North India, from Delhi, used to ask about Krishmohan Garu, I used to describe Krishmohan Garu in 4 words: honesty, transparency, perseverance, and dedication. And when I saw the revised vision plan and the action, the vision statement and the objectives of the company, those all say they could not travel and within India and out of India. अभी बहुत कुछ plan कर रहे हैं और पिछला अप्रैल मई और जून में कई tourist हैं हमारे जो travel कर चुके हैं, दो धाम चार धाम कुछ भी हैं, जैसे क्या केरला है, तमिलनाडु है, नॉर्थ ईस्ट है, गुजरात है, कई भी दिन travel होते हैं। एंड इससे हमें बहुत प्रोत्साहित मिलता है। एंड सदर्न वी आर वी वांट टू बिलावरा में हर स्टेट में हमारा एक ऑफिस होगा
कम से कम 50 ऑफिस इस साल के ओपन करेंगे, अगले साल के अंदर और 50 ऑफिस ओपन करेंगे। और इसके अलावा इंटरनेशनल टूर्स, इसका भी बहुत डिमांड है, यूरोप का, अमेरिका का और आइसलैंड का, अभी वो भी हमने उसका भी टूर शुरू कर दिया, उसके भी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। एंड जैसे पीएम साहब बोल रहे थे, 15 प्लेसेस एवरीवन शुड विजिट, एंड आई एम हैप्पी टू से मेनी टूरिस्ट, हमारे जो रेगुलर टूरिस्ट हैं जो ऑलरेडी ट्रैवल्ड, हमें सबसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ जिसने 15 पूरे नहीं हुए प्लीज़ कम, तो हम उनके 15 टूर हम विल एबल टू कम्प्लीट द टूर। ठीक है, थैंक यू सर। यात्रा और पर्यटन के लिए उत्कृष्ट सेवाएं देने वाली सदर्न ट्रेवल्स के बारे में जानकर आपको कैसा लगा? सदर्न ट्रेवल्स की बेहतर सेवाओं का आनंद लेने के लिए एक बार सेवा का अवसर जरूर दें और अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। देश विदेश, यात्रा, पर्यटन और फिल्मी दुनिया के ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए इंडिया एवन न्यूज, जो रखे आपको एवन।